हेलो दोस्तों, हमारी फैक्ट्री में आ चुकी थी एक प्यारी सी बिल्ली जो कि टिंकू ने जैकेट में घुसा के रखी थी। फिर 5 मिनट बाद हम टिंकू ऐसे खिलाते हैं चीकू। तो भाई देखिए बिल्ली चीकू खा रही है। चीकू खाने के बाद एक रोती भी है भाई, और जादू भाई देखो इसे मारेंगे। ये देखो भाई शाम को क्या हरकत कर रहे हैं बिल्ली के साथ, फुल मौज में। देखो भाई फिर देखो भाई धूम में हमने बिल्ली को बिठा दिया है और ये कुछ ऐसी लग रही है। फिर जैसे हम नीचे आते हैं इन दोनों लड़ाई हो चुकी थी। वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें।